गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं आपके लिए एक और मज़ेदार वीडियो लेके आया हूँ जिसमें मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ इस फिलिप्स स्टीम आयरन GC2145 की। तो जैसे कि गाइस आप देख सकते हैं, ये है हमारी आयरन और इसमें आप देख सकते हैं इसके काफ़ी सारे फीचर्स हैं जो कि यहाँ पे लिखे हुए हैं। पहला है इसका फीचर, इसमें कॉन्टीन्यूस स्टीम है 30G तक, आपको स्टीम बूस्ट मिलता है 110 ग्राम्स तक। और वर्टिकल स्टीम भी है इसमें कि अगर आप अपनी प्रेस को वर्टिकल रखेंगे तो स्टीम आएगी उसमें। सिरेमिक सोल प्लेट है इसमें जिससे आप जो स्टीम है वो आपके क्लोथ्स पे स्मूथली जाएगी और जलेगी नहीं आपके क्लोथ्स। और यहाँ पे ट्रिपल प्रिसिशन टिप है इसकी, इस पर ड्रिप स्टॉप सिस्टम है ताकि अगर आप वाटर मोड यूज़ करें गाइस तो आप जो वाटर के ड्रॉप्स है वो आपके क्लोथ्स पे ना गिर जाए, इसलिए ड्रिप स्टॉप सिस्टम है। इसका आपको वाटर टैंक 270 ml तक मिल जाता है। इंटीग्रेटेड वाटर स्प्रे मिलता है आपको इसमें, और इसमें आपका कैल क्लीन सिस्टम भी मिलता है आपको। गाइस ये 2200 वॉट्स की पावर लेता है और इसमें 16 एम्पियर का स्विच है जिससे ये चलता है। तो चलिए गाइस अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। और उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि इसके साथ आपको 2 ईयर की वारंटी मिलती है। चलिए अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो मैंने इसकी टेप्स उतार ली हैं और बॉक्स खोल लेने के बाद हमारे पास ये है हमारी आयरन। बाकी का बॉक्स में कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक वारंटी कार्ड है आपको मिलता है जो कि इसके साथ। तो ये है गाइस हमारा आयरन, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिलते हैं। और ये है इसका वाटर टैंक जहाँ पे आपको 270 ml का वाटर आप इसमें डाल सकते हैं। ये इसके 2 मोड्स हैं। ये वाटर वाला मोड है, अगर आप ये प्रेस करेंगे तो इसका जो यहाँ से है वाटर निकलेगा। और ये है स्टीम मोड, बूस्ट स्टीम करने के लिए। अगर आप ये प्रेस करेंगे तो जो इसकी सेरामिक सोलपेट के अंदर यहाँ से आपको स्टीम निकलेगी। ये मैनुअल स्टीम है। अगर आपको ऑटोमेटिक स्टीम चाहिए तो आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि इसका पानी गर्म जब होगा तभी ऑटोमेटिक स्टीम निकलेगी। ये स्टीम कंट्रोलर है आपका, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये है हमारा कैल क्लीन सिस्टम, बट यहाँ पे अगर आप इसको करते हैं तो आपको होल्ड करके रखना पड़ेगा, ऑटो होल्ड नहीं है ये। यहाँ पे स्टीम नहीं आती। इसका स्टीम बूस्ट करने के भी 2 ऑप्शंस हैं। और अगर आप बिल्कुल एक्सट्रीम में स्टीम करना चाहते हैं वहाँ पे भी आपको इसको होल्ड करके रखना पड़ेगा, नहीं तो ये वापस आएगा। और गाइस यहाँ पे आपके एक राउंड सा आपको एडजस्टिंग सिस्टम में मिलता है जिसमें आप अपने कपड़ों के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। सिंथेटिक्स, सिल्क, कॉटन या लिनियन, इसके हिसाब से आप यहाँ पे इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो चलिए गाइस बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। कमेंट में जाके ज़रूर बताइए कि अगर आपने ये प्रेस खरीदी है तो आपको कैसी लगी। तो चलिए गाइस, तब तक के लिए गुड बाय।